हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप जानने वाले हो कि अगर आपके मोबाइल में कोई भी आवाज़ नहीं आ रही है तो आप इस समस्या को कैसे ठीक कर सकते हैं। जब भी आपके मोबाइल पर कोई भी कॉल करता है तो आपके मोबाइल के स्पीकर से आवाज़ नहीं आती है, यानी कि दोस्तों एक तरह से आपके फ़ोन का स्पीकर काम नहीं कर रहा है और कोई भी नोटिफिकेशन का साउंड भी नहीं आ रहा है। तो दोस्तों आप इस समस्या को कैसे ठीक कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में आप जानने वाले हो। तो दोस्तों इस समस्या को ठीक करने के लिए आपको वीडियो को एंड तक देखना है, तभी आप इस समस्या को ठीक कर पाएंगे। तो दोस्तों इसका पहला तरीका है कि आपको अपनी फ़ोन की सेटिंग होती है उसे ओपन कर लेना है। उसे ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। आपको यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करना है और आपको यहाँ पर एक ऑप्शन शो हो रहा है साउंड वाइब्रेशन। इस ऑप्शन को आपको अपने फ़ोन में ढूंढ लेना है। आपको नीचे स्क्रॉल करना है, आपके फ़ोन में कहीं ना कहीं ये ऑप्शन मिल जाएगा, या फिर इस सर्च बार में आप सर्च भी कर सकते हैं। तो सिंपली आप इसे ढूंढने के बाद आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद गाइस आप देख ही सकते हैं यहाँ पर 4 ऑप्शन कुछ इस प्रकार से शो हो रहे हैं। तो इन चारों ऑप्शन को आपको 90% और 100% वॉल्यूम कर देना है, क्योंकि दोस्तों होता क्या है, कभी कभी ये ऑप्शन यहाँ से ऑफ होते हैं। इसे ऑफ होने के बाद हमारे फ़ोन का स्पीकर काम नहीं करता है, तो हमें इसे यहाँ से 90% या 100% कर देना है। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से आपको यहाँ पर चारों ऑप्शन को यहाँ पर 90% और 100% वॉल्यूम कर देना है। इतना करने के बाद आपके फ़ोन का स्पीकर है वो काम करने लगेगा। लेकिन दोस्तों इसके बावजूद भी आपके फ़ोन का स्पीकर काम नहीं करता है, तो आपको फिर से सेटिंग को ओपन करना है और फिर से सेटिंग ओपन करने के बाद आपको फिर से यहाँ पर साउंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन शो हो रहा है डू नॉट डिस्टर्ब। सिंपली दोस्तों आपको इस पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपको ये ऑप्शन नीचे की ओर शो हो रहा है, या फिर ये ऑप्शन आपको इस सेटिंग में नहीं मिलता है तो आपको यहाँ पर जहाँ से आप नेट वगैरह खोलते हैं वहाँ पर ये ऑप्शन आपको शो हो जाएगा। गाइस कुछ इस प्रकार से यहाँ पर ये ऑप्शन शो हो रहा है डू नॉट डिस्टर्ब। सिंपली गाइस अगर आपके फ़ोन में ये ऑप्शन ऑन है तो आपको इसे ऑफ कर देना है, क्योंकि दोस्तों अगर ये ऑप्शन यहाँ से ऑन रहता है तो हमारे फ़ोन का स्पीकर कभी भी काम नहीं करेगा। अगर दोस्तों आपके फ़ोन पर कोई भी कॉल करता है या फिर नोटिफिकेशन आता है तो कोई भी आपके फ़ोन से आवाज़ नहीं आएगी। दोस्तों इस सेटिंग को ऑफ करने के बाद आपके फ़ोन का स्पीकर है वो 100% काम करने लगेगा। लेकिन इतनी सेटिंग करने के बाद भी आपके फ़ोन का स्पीकर काम नहीं कर रहा है, तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन करना होगा। फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन करने के बाद आपके फ़ोन का स्पीकर काम करने लगेगा। दोस्तों ये सेटिंग 100% वर्किंग है, आप इस सेटिंग को ज़रूर अपनाएं। तो ऐसी कंडीशन में आप अपनी समस्या को कैसे ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको अपने फ़ोन में ये सेटिंग करने के बाद भी आपके फ़ोन का स्पीकर काम नहीं कर रहा है, तो दोस्तों आपने अपने फ़ोन में ये सेटिंग अप्लाई भी कर लिए फिर भी आपके फ़ोन का स्पीकर काम नहीं कर रहा है। तो दोस्तों इस समस्या को ठीक करने के लिए आपको ये वाली वीडियो देखना है। इस वीडियो को देखने के बाद आपकी समस्या 100% सॉल्व हो जाएगी। तो इस पर क्लिक करके आप इस वीडियो को देख सकते हैं, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ ही बेल आइकन को दबा के प्रेस कर लेना, जिससे आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहें।